हेलो दोस्तों, मैं आपका डॉक्टर आलोक मौर्य एमबीबीएस एफडीएम एफसीसीएम इमरजेंसी एंड क्रिटिकल केयर फिजिशियन एवं सर्जन आरटीएम हॉस्पिटल उतरौला। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का बहुत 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 तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आप अपनी आशीर्वाद मुझ पर ऐसे ही बरसाएं और आप लोग ये वीडियोस जो भी हैं अपने स्वास्थ्य के प्रति, ये अपने सगे संबंधी यार दोस्त सभी तक ये वीडियो को पहुंचाने का प्रयास करें, ताकि सभी लोगों को थोड़ा बहुत नॉलेज मिल सके। तो चलिए आज हम बात करते हैं एक ऐसे इन्फेक्शन के बारे में जो कि बहुत ही कॉमन है, छोटों से लेके बड़े तक, जिसे हम कफ कहते हैं। सर्दी जुकाम में खांसी आते रहता है। तो ये सब हमें बहुत ही कॉमन देखने को मिलता है, खांसी। और खांसी किस वजह से आती है? खांसी इन्फेक्शन की वजह से आती है, एलर्जी की वजह से आती है। और खांसी आती है तो इसमें दो दो प्रकार का रहता है। एक ड्राई कॉफ हो गया, दूसरा स्पुटम विथ स्पुटम, यानी कि बलगम के साथ में। एक सूखी खांसी, दूसरा बलगम के साथ में। तो चलिए सूखी खांसी कैसे देखा जाता है, मतलब इसके क्या क्या रीज़न्स हैं। सूखी खांसी ब्रेथलेसनेस की वजह से होता है, एलर्जी की वजह से होता है, कोल्ड की वजह से होता है, प्लूरेसी की वजह से होता है, ब्रोंकोजेनिक कार्सिनोमा हो उसकी वजह से हो सकता है। तो ऐसे कई सारे कॉजेज़ हैं जिससे ड्राई कॉफ की बहुत इम्पोर्टेंस आती है। और स्पुटम, मतलब यानी कि बलगम के साथ में आने वाली खांसी, इसमें भी बहुत ही रीज़न्स रहते हैं, जैसे कि एलर्जी हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया, और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो गया, और लंग एब्सेस हो गया। लंग एब्सेस यानी कि फेफड़े में अगर कोई इन्फेक्शन हो, फोड़ा हो लंग्स में, तो वो इन्फेक्ट होने की वजह से फट जाता है, और इसके वजह से जो है लंग एब्सेस उसे कहा जाता है। और उसी की वजह से जो है कफ और ज़्यादा हो जाती है। और एक इटियोलॉजी यानी कि टीबी की वजह से भी हो सकता है। तो ऐसे कई सारे रीज़न्स बलगम के साथ आने वाले खांसी को भी देखा जाता है। तो नॉर्मल खांसी का इलाज, उसका सेफ्टी मेजर्स कैसे लिया जाता है? हम नॉर्मल अगर खांसी हो गया, कोल्ड कॉफ वगैरह हो गया, तो इसका एकमात्र ट्रीटमेंट है कि हम गर्म पानी लेंगे या नमक पानी से गरारा करेंगे, या तो फिर गर्म खाना, और ठंडे एरिया से बचेंगे, ठंडे पानी से बचेंगे, और भाप लिया करेंगे। तो ये सारी नॉर्मल आम तौर पर जनरल सेफ्टी मेजर्स हैं। अगर खांसी 3 हफ्ते के बाद भी ना कम हो, तो इसका पहले प्रक्रिया होता है इन्वेस्टिगेशन। तो इन्वेस्टिगेशन में हम लोग चेस्ट एक्सरे कराते हैं, मैनटॉक्स टेस्ट कराते हैं, और तीसरा बलगम जांच कराते हैं। तो हम चेस्ट एक्सरे में देखेंगे, अगर चेस्ट एक्सरे नॉर्मल है तो कोई दिक्कत नहीं, वो नॉर्मल वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, एलर्जी की वजह से भी हो सकता है, तो इसकी वजह से खांसी आता है। और टीबी के जांच जब करेंगे, जिसमें स्पुटम देखने को मिलता है, और मैनटॉक्स टेस्ट। तो मैनटॉक्स टेस्ट अपने स्किन पे यहाँ पे एक छोटा सा इंजेक्शन लगाएंगे। अगर इंजेक्शन जहाँ लगा वो वाली साइट, वो वाली एरिया अगर बढ़ रही है साइज़, तो उसका एक अलग ही इंडिकेशन होता है कि हाँ इसको पॉजिटिव हो। और बलगम जांच में भी देखा जाता है एएफपी। तो इसमें भी अगर पॉजिटिव है तो ज़ाहिर सी बात है हम टीबी का ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे। अगर एएफबी भी ना निकले, अगर स्पुटम में ना निकले, नेगेटिव है, और इसमें मैनटॉक्स में पॉजिटिव है, और लंग्स एक्सरे में पॉजिटिव है, तो हम इसे टीबी का डिसीज़ निर्धारित करके ही इसी का इलाज करते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं कि उसमें नेगेटिव है तो इसको टीबी ना हो सकता है प्रोसीजर थोड़ा गलत हुआ होगा, रॉन्ग टाइमिंग ये हुआ होगा। तो ये सब बहुत सारे उसके रीज़न्स रहते हैं। तो ये सब देख के हम इलाज का ट्रीटमेंट जो जो भी होता है उसका हम डिसीजन करते हैं। तो इसके बाद जो भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, तो फर्दर अगर उसको अनदेखा कर दिया जाए, अगर ट्रीटमेंट ना किया जाए, तो वही आगे चल के आपको धीरे धीरे कार्सिनोमा हो सकता है, जैसे फेफड़े का कैंसर, लंग कैंसर हो सकता है।
लंग कैंसर के कई सारे रीज़न्स हैं, जैसे स्मोकिंग हो गए, टोबैको च्यूइंग हो गया, अल्कोहल हो गया, या कुछ कहीं अगर कुछ लोग को आप देखते होंगे कि अ, कोल कोल माइन में जो भी काम करता है, मतलब इसको हम ऑक्यूपेशनल डिसीज़ेज़ कहते हैं। कोल माइन में या मिट्टी की भट्टियों में या ईंटें की भट्टियों में जो भी काम करते हैं, उसके जो आते हैं पोल्यूशन, उसके वजह से भी हमको डिसीज़ आ सकती है। तो ये सब अपने कॉफ़ के इंडिकेशंस हैं और सिम्पटम्स, साइंस एंड सिम्पटम्स मैनेजमेंट वगैरह हैं। तो अगर ज़्यादा खांसी हो तो इसका एकमात्र म्यूकोलाइटिक ड्रग है वाटर। पानी से म्यूकोलाइटिक कोई चीज़ हो ही नहीं सकता है। तो आपको कभी भी खांसी हो, आप कभी देखे होंगे कि अपने बड़े बुज़ुर्ग जब भी खांसी आता है तो बोलते हैं कि थोड़ा पानी पियो जिससे आपका खांसी कम हो जाएगा। तो पानी एकमात्र म्यूकोलाइटिक ड्रग है। और जो भी मतलब मार्केट में आते हैं म्यूकोलाइटिक ड्रग, अगर बलगम जाँच में बलगम वाले खांसी में आते हैं जो कि म्यूकोलाइटिक ड्रग्स, ये सब एडेड रहते हैं। तो ये हर किसी का एक एक का फंडा होता है मार्केटिंग का। तो आप उस पे ज़्यादा ध्यान मत दें और वो दवा के साथ साथ में आप पानी का भी सेवन करें। इससे आपकी बलगम वाली खांसी कम होने की बहुत ही चांसेस उम्मीद हैं। और ऐसे बहुत सारे वीडियोज़ को और बनाने के लिए आप मुझे आशीर्वाद बरसाते रहें और मैं आपका बहुत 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 तहे दिल से शुक्रगुज़ार करता हूँ। थैंक यू सो मच। थैंक यू।